एक जंगल में भालू और कुत्ता बहुत अच्छे दोस्त थे। जंगल के सभी जानवर एक ही झील से पानी पीते थे, लेकिन एक साल बारिश नहीं हुई और झील पूरी तरह सूख गई। सभी जानवर परेशान थे और इधर-उधर पानी ढूंढ रहे थे। भालू और कुत्ते को लगा कि जमीन के नीचे पानी हो सकता है। उन्होंने एक गड्ढा खोदना शुरू कर दिया। बाकी जानवर उन्हें मूर्ख समझकर हंसते रहे, लेकिन दोनों मेहनत से खोदते रहे। कुछ देर बाद नीचे से ठंडा पानी फूट पड़ा। सभी जानवर खुशी से झूम उठे और भालू कुत्ते की मेहनत की खूब तारीफ की। जंगल में फिर से जीवन लौट आया।